नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का मेरे चैनल में। तो आज मैं आप लोगों को ध्वनिवाची शब्द बताने जा रही हूँ। तो शब्द बताने के पहले आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। तो जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं कि सभी प्राणी का आवाज़ अलग अलग ढंग का होता है। सबके चलने और गिरने की ध्वनियाँ भी अलग होती है। प्रेम, क्रोध या अन्य दशाओं में भी विशेष प्रकार की आवाज़ें निकलती है। इन सब ध्वनियों को ही ध्वनिवाची शब्द कहते हैं। हिंदी में प्रचलित कुछ ध्वनियाँ इस प्रकार से हैं, जिसको आप लोग ध्यान से देखेंगे। जैसे कुत्ते की आवाज़ को क्या कहा जाता है कि कुत्ता भौंकता है। ऐसा नहीं बोला जाता है कि ऊँट भौंकता है। ऊँट की आवाज़ को बोलते हैं ऊँट बलबलाता है, कुत्ता भौंकता है, गधा रेंकता है, गाय रंभाती है, गीदड़ हुआ हुआ करता है, घोड़ा हिनहिनाता है, बंदर किलकिलाता है, बकरी या भेड़ मिमियाती है, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, बैल हंकड़ता है, भौरा गुंजार करता है, मेढक टर्राता है, शेर दहाड़ता है, सांप फुफकारता है, सूअर हुड़ड़ता है, हाथी चिंघाड़ता है। इस प्रकार आप लोग देखें कि सभी प्राणियों के आवाज़ अलग अलग प्रकार के हैं। उसी प्रकार पक्षियों के भी आवाज़ अलग अलग प्रकार के होता है। पक्षियों की आवाज़ को भी अलग अलग शब्दों में वर्णित किया गया है। मतलब उसका आवाज़ हम लोग सुनते हैं कि वो अलग अलग तरह का बोलता है। जैसे उल्लू की आवाज़, उल्लू बोलता है हू करता है, उल्लू हू करता है। कबूतर गुटर गू करता है, कोयल कूकती है, कौवा काँव काँव करता है, चिड़िया चहचहाती है, तोता टे टे करता है, बत्तख कूजती है, बाज चीखता है, मक्खी भिनभिनाती है, मुर्गा कुकरू कू करता है। इस प्रकार देखें कि पक्षियों की आवाज़ को भी अलग अलग तरह से बोला गया है। अब कुछ अन्य आवाज़ें हैं, जैसे अन्य प्रकार की ध्वनियाँ, जैसे आंसू होता है तो आंसू छलछलाते हैं। इंजन घर घर करता है, गाड़ी छुक छुक करती है, गोली सनसनाती है, घंटा टन टन करता है, घटा घुमड़ती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।